तो आज के बिल्ड के लिए हमने लिया है इंटेल का 13 जेन कोर i9 प्रोसेसर जो 24 कोर्स का है, जिसमें से 16 कोर्स एफिशिएंट कोर्स हैं और 8 परफॉर्मेंस कोर्स हैं। ये प्रोसेसर की खास बात यह है कि ये DDR4 और DDR5 दोनों सपोर्ट करता है। ये प्रोसेसर के परफॉर्मेंस कोर का बूस्ट क्लॉक स्पीड है 5.4 GHz और एफिशिएंट कोर का बूस्ट क्लॉक स्पीड है अराउंड 4.3 GHz। तो रैम के लिए हमने लिया है कोर्सर का वेंजेंस सीरीज। ये DDR5 का सेट है जिसमें दो 16 GB के स्टिक्स हैं। इसका स्पीड है 6000 MHz का। तो मदरबोर्ड के लिए हमने लिया है MSI का MEG सीरीज। ये Z690i यूनिफाई है। मदरबोर्ड 12 जनरेशन्स और 13 जनरेशन्स के इंटेल कोर प्रोसेसर सपोर्ट करता है। इसमें आपको पीछे दो थंडरबोल्ट पोर्ट भी मिलेंगे और 3 M.2 के स्लॉट्स, एक पीछे है जो, और ये हीट सिंक के पीछे आप दो स्टैक कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं इसके नीचे ये डबल स्टैक है। CPU लगाने के लिए जस्ट अपने मदरबोर्ड का CPU का सॉकेट ओपन करें ऐसे प्रेस करके, और CPU लगाने समय बस ये ध्यान देना है कि आपको ये जो ट्रायंगल दिख रहा है, ये ट्रायंगल एग्जैक्ट आपके मदरबोर्ड पे भी एक होगा, वो अलाइन करके आपको बस लगा देना है। ये प्लास्टिक का शील्ड निकाल देना है, ये अपने आप निकल जाता है वैसे तो। हमने अपने रैम भी ले लिए, ये भी लगा लेते हैं। देखिए अपना प्रोसेसर लग चुका है और रैम लग चुका है। स्टोरेज के लिए हमने लिया है WD का SN750। ये Gen 3 का M.2 NVMe SSD है। हमारे गेमिंग PC के लिए 1 TB काफ़ी है। और कैबिनेट है हमारा फैंटेक्स का Evolve Shift XT। ये मिनी ITX केस है, सिर्फ मिनी ITX मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। तो इसको ओपन करने के लिए इसका जो ऊपर वाला पार्ट है ये मैग्नेटिकली अटैच्ड है। आपको ये दो लीवर्स को अनलैच करना है और ये ओपन हो जाएगा। तो इसका ऊपर का पार्ट है।
ये हमारा कैबिनेट का मेन फ्रेम है। इसको खोलने के लिए इसे बस ऊपर के 2 स्क्रूज अनस्क्रू करने हैं। ये पार्ट में हम रेडिएटर लगाएंगे। ये केस मैक्स 240 mm का रेडिएटर सपोर्ट करता है, तो हमें यहाँ पे 2 फैन लगाने हैं 120 mm के। कूलर के लिए हमने लिया है AIO कूलर, जो फैंटेक्स का ग्लेशियर 1 है। ये 240 mm का है। ये ब्लैक में अवेलेबल नहीं था तो हमने वाइट में लिया है। इसके साथ 2 120 mm के फैन आते हैं, जो हम लोग यूज़ तो नहीं करने वाले हैं। हम दूसरा फैन यूज़ करने वाले हैं हमारे ये बिल्ड के लिए। ये है हमारा इंटेल का 1700 ब्रैकेट। ये ब्रैकेट हमें अपना कूलर माउंट करने के काम आएगा। आपके हिसाब से आपको जो चाहिए आप इसमें से ब्रैकेट ले लीजिए। ये AMD और इंटेल दोनों के ब्रैकेट्स देते हैं। इसके साथ हमें थर्मल वेस्ट भी मिला है। ये है हमारा 240 mm का रेडिएटर, ऑल इन वन कूलर। और हमने फैन के लिए लिया है नॉक्टुआ का NF-A12। सॉकेट माउंट करने के लिए हमें अपना LGA 1700 ब्रैकेट लेना है, जो हमें कूलर के साथ प्रोवाइडेड है। तो ये जो पार्ट है ये मदरबोर्ड के पीछे जाएगा। कूलर लगाने के लिए डायरेक्टली हमें 4 स्टैंड ऑफ्स के ऊपर अपना ये हीट प्लेट माउंट कर देना है। हमारे कूलर पे पहले से ही थर्मल पेस्ट लगा हुआ था, तो हमें थर्मल पेस्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। ये 4 स्क्रूज हमें अच्छे से, ज़्यादा टाइट नहीं करनी है पर अच्छे से टाइट करनी है। और इससे जो केबल निकला हुआ है वो डायरेक्टली CPU फैन पे लग जाएगा। ये हमने अपना मदरबोर्ड और अपना कूलर माउंट कर दिया है। PSU के लिए हमने लिया है कोर्सेर का SF750। ये 80+ प्लैटिनम रेटेड पावर सप्लाई है। ये स्मॉल फॉर्म फैक्टर पावर सप्लाई है। ये पावर सप्लाई फुल्ली मॉड्यूलर है। इसके साथ हमें ब्रेडेड केबल्स मिलते हैं। ग्राफिक कार्ड के लिए हमने NVIDIA का RTX 3090 लिया है। ये NVIDIA का फाउंडर्स एडिशन ग्राफिक कार्ड है। इसमें आपको 3 डिस्प्ले पोर्ट मिलेंगे और एक HDMI पोर्ट मिलेगा। तो हमने सब कंपोनेंट्स माउंट कर दिए हैं। ये इसका टॉप कवर है। इसे लगाने के लिए बस हमें स्लाइड करना है और ये 2 लीवर्स लॉक कर देने हैं। और जो इसका फ्रंट पैनल है ये मैग्नेटिक के लिए अटैच हो जाता है फ्रंट में।
killed.